अस्सलामुअलैकुम। न्यू आइटम आया हुआ है, फोल्डिंग फ़ैन नज़र आ रहा है आप लोगों को, और ये बहुत लंबी हो जाती है। तकरीबन इसका स्टैंड जो है ना वो 3 फुट तक लंबा हो जाता है। तो अब आप इसको जितना भी लंबा करना चाहें, छोटा करना चाहें, अपने उसके मुताबिक आप कर सकते हैं। मज़े की बात यह है कि रिचार्जेबल है और मूव ऑन करते हैं। जिस तरह बड़े फ़ैन होते हैं उस तरह एक साइड से दूसरी साइड पे मूव ऑन होती है। ये इसका पावर बटन है। तो इससे इसके 3 मूड है जो चेंज होते हैं, स्लो, फिर मीडियम, फिर फास्ट। डिफरेंट इसके मूड है, तो आप किसी भी मूड भी लगा सकते हैं। उसके अलावा आप लोगों को अभी दिखाता हूँ, ये देखें मूव ऑन होती है एक साइड से दूसरी साइड पर। और सबसे मज़े की बात तो यही है कि फ़ोल्डिंग करके आप इसको किसी भी जगह पे रख सकते हैं। मतलब एक सीज़न में इस्तेमाल करने के बाद दूसरी सीज़न के लिए आप इसको फ़ोल्ड करके कहीं पे भी रख सकते हैं आराम से। अलमारी में भी आ जाती है। बड़े फ़ैन की तरह जो नॉर्मली इस्तेमाल होते थे पहले, उसकी तरह ये वो जगह नहीं घेरती। फ़ोल्ड करके छोटी सी देगची जितनी बन जाती है और आप आराम से इसको रख दें। कहीं पे भी रख सकते हैं। रिचार्जेबल है, आप रिचार्ज भी होती है। तो इसका ऑर्डर देने के लिए इसका लिंक और व्हाट्सएप नंबर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप व्हाट्सएप पे भी ऑर्डर इसका दे सकते हैं।